हे फ्रेंड्स स्वागत है आपका स्टील सेंटर के एक और नए वीडियो में आज हम रीवियू करने वाले हैं मिल्टन वेंस 1500 इंसुलेटर इनस्टेनले स्टील कैसरॉल का तो चलिए इस प्रोड़क्ट की स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करते हैं इस प्रोड़क्ट में जो मेटेरियल यूज किया गया है वो स्टेनले स्टील यूज किया गया है ब्रैंड जो है वो मिल्टन का है इस कैसरॉल का कलर माइक्रो वाइट है इस कैसरॉल का जो सेफ है वो राउंड है इसमें जो capacity यूज़ किया गया है वो है 1.35 लीटर्स की इसमें capacity है ये कैसरॉल BPA free है इस कैसरॉल की unique और stylish design इसको बाकी सबी से अलग बनाता है ये कैसरॉल खाने को घंटों तक गरम रखता है और ताजा रखता है curds, ice cream, custard store करने के लिए आप इसे ice packs की तरह भी इस्तमाल कर सकते हैं इसे carry करना बहुत ही असान है और store करने में बिलकुल भी space नहीं लेता है ये बना है food grade plastic से अलग अलग capacities में उपलब्ध है कुछ खुबसूरत रंग भी हैं जिसे आप juice कर सकते हैं इस casserole में एक अच्छा lock system होता है इसलिए इन्हें खाना ट्रांसपोर्ट करने में भी इस्तमाल किया जा सकता है overall ये हर रोज के इस्तमाल के लिए काफी अच्छे होते हैं Milton Wentz Casserole वो है जो आपके खाने को घंटों तक ताजा और गरम रखेगा इसके सुन्दर पेस्टल रंग और स्ट्राइकिंग डिजाइन से आपकी डाइनिंग का डेकॉर बढ़ जाता है देज भर में फैमिलीज इस कैसरॉल से प्यार करती हैं जो उन्हें एक अच्छे घर का बना हुआ खाना खाने का मौका देता है ये डबल वॉल्ड है स्टेनलेस टील इनर सर्फिस के साथ है जो खाने को घंटे तक गरम रखता और ताजा भी रखता है इस इंसुलेटिट कैसरॉल को इस्तमाल करना बहुत ही असान है और ये आपके डाइनिंग टेबल पर सांदार दिखेगा इसमें सैलार्ड, चपाती, रोटी सर्फ करने के लिए भी उप्योग हो सकता है और इसे कड़ बनाने में या आईस क्रीम, कस्टर स्टोर करने के लिए भी इस्तमाल किया जा सकता है कुछ क्वेस्टिन्स है जो आपके माइंड में रहेगे जैसे कि क्या ये प्रोडक्ट ओवन सेफ है? नहीं, ये ओवन सेफ नहीं है क्या ये प्रोडक्ट लिड के बिना आता है? नहीं, ये लिड के साथ आता है क्या ये कैसरॉल हेवी वेट का है? नो, इट इस लाइड वेट कैसरॉल विच कीप सूड फ्रेश एंड वाम अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा तो चैनल को सस्क्राइब करें, बेल आइकन को भी क्लिक करें और हमारी ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को विजिट करते रहें थैंक्यू झाल झाल झाल